guys, welcome to today's video, and we are going to Daiso because today I'm planning to show you how I make my Korean recipe called bibimbap. In India, I used to make tteokbokki and bibimbap, so today I wanted to show you like how I make bibimbap at home, especially in Korea. For only one specific thing I came here, because for bibimbap you need one bowl, and let's find out if they have or not. So in Daiso I didn't like it much, so let's go to another mart and see what we will find. Hey guys, welcome again. So finally my shopping is done and it's still heavy. So I spent total amount around 30,000, more than 30,000. And then all the vegetables I bought from that Ajumma, she told me like, you bought so much, you have to eat all, don't waste it. I was like, okay. So hey guys, welcome again. Welcome to my cooking video. Yay! So today we are going to make bibimbap, because I love bibimbap. And I used to make bibimbap in India too. It's not that hard, so anyone can make it. So before cooking our bibimbap, let's see what we got today. So first thing, I thought, let me get one of these. So they put rice first and then all the vegetables, and then they put this thing on our gas so it can give like a crispy taste. And yeah, so that's why I bought it. Sesame oil, toasted sesame seed, and soy sauce, and then zucchini, one zucchini, and one European cucumber, spring onion, kumnamul is soybean sprout, palak is what, spinach, shiitake mushroom. You can use shiitake or you can like use other mushroom if you like, but I like shiitake mushroom. So, and you can also find shiitake mushroom in India too, like in dried form and fresh too. Garlic is so important. And lastly, carrot. So first we have to boil two vegetables. So let's start with kumnamul. You can also use moong sprout. It looks like this, soybean. Nowadays you can find so many vegetables in India, in Delhi, especially in INA market if you go, like fresh shiitake mushroom, and even this. Putting lid on, and then
on medium heat. Leave it for about 20 minutes and we will see again. Whatever you have, you can use that vegetable in your bibimbap. It's not necessary that you have to use all these vegetables, but spring onion is must, garlic is must, and this sesame oil. Hey guys, I'm back. So 20 minutes is completed. So I'm filling water again for my spinach. We only have to blanch our spinach for about 5 minutes. So I don't have many bartan to do everything, but I will use this pan only to mix this thing. When you don't have anything to chop this thing, so I'm gonna take this Korean balan and then my cup and then my garlic like this. Okay, so after some minutes, I got my pisawa garlic and I'm gonna add a little bit garlic in this, in my kungnamul. And then I'm gonna use this garlic later for my vegetables. And I'm also gonna add this sesame oil, and because this is new, I have to open this. Like this. And then I'm gonna use my hand to mix all this. Wow, it smells like a bibimbap already. And now I'm gonna get salt in my kimnamul too, because I took my bibimbap out. And I don't know how much salt I got. See this? Oh, like this. Am I wasting? Wasting? And now, we will take our palak. So, this is our palak. And now, we will try to make it a little bit. And when this is happening, we will see what we do. We will see the zucchini. Oh, all right. Why are you yellow? अलग हो गया है शायद, बन कर दिया मैंने. और ये जुकीनी पीली क्यों है भाई, मेरे को व्हाइट चाहिए थी. ये जुकीनी है ना, पता नहीं क्या क्या ये, मुझे नहीं पता. क्या उठा के ले आई हूँ मैं, इतनी महंगी मिली है. एक तो कटे जा जल्दी. तो ऑलिव मिलाएंगे ताकि वो थोड़ा अपना मॉइस्चर छोड़े और थोड़ा पतली हो जाए. इतनी मोटी और रखी है ये जुकीनी. Like this. तो हमारा पालक भी हो गया है. मुझे लग रहा है मैंने ज़्यादा कर दिया ये पालक. इतनी देर रखना नहीं चाहिए था. मैं हिंदी क्यों बोल रही हूँ. तो ये हमारा पालक है, इसको हम काट लेंगे. ये मिलाएंगे क्या ये? चिंगांग. सोय सॉस. वाओ. और नमक की जरूरत नहीं है क्योंकि सोया सॉस में नमक नमकीन होती है, इसीलिए. गार्लिक लाइक यू. इसके बाद हमें मिलानी दो चीज़ अभी और मिलानी है इसमें, वो हम देखते हैं अभी क्या क्या मिलाना है. तो मैं इसको इस तरह रख दूँ. ग्रीन ऑनियन, स्प्रिंग ऑनियन. यहाँ पे बहुत टाइप की स्प्रिंग ऑनियन मिलती हैं, बड़ी वाली, फिर ये छोटी वाली, फिर इससे भी छोटी वाली. थ्री टाइप्स की. और मैं बड़ी कन्फ्यूज थी कौन सी. और सारी पास करी नहीं है ये, हमें करने की जरूरत नहीं है. और अब मैं ऐसे छोटे छोटे पीसों में काट लूँगी. साथ में और भी ये हमारा जो पालक था, इसमें मैं ग्रीन ऑनियन भी मिलानी है, लाइक दिस. सो लास्ट थिंग, वी इन दिस पालक वी हैव टू ऐड सेसमी सीड्स. सॉरी अबाउट दिस मेस, आई वाज कटिंग स्प्रिंग ऑनियन एंड आई एम क्राइंग, माय आईज आर रेड. ओह माय गॉड, इट्स सो मेसी. सो दिस इज द लास्ट थिंग एंड आई थिंक इट्स कंप्लीटेड. टू दिस टू थिंग्स आर कंप्लीटेड
And now we have to cook our vegetables. So let's cook our rice too. This is my rice. I bought it from Indian store. Wash it. That time. This much water, and I'm gonna leave lid on, and then here on low heat. So now let's cook our zucchini first. So I'm gonna cook all these vegetables in this sesame oil. First, add some oil, then add garlic juice. And then the zucchini. And let's cut over. So my zucchini is still cooking. So let's cut over carrots first. Zucchini is done, but it's so difficult to cut this carrot with. Making bibimbap is always so messy because you have to use so many vegetables, so many things to add. So, जैसे हमने zucchini को पकाया था, ऐसे ही हमें गाजर को भी पका लेना है. और ये हमारी zucchini हो गई है, कुछ ज़्यादा कर दिया मैंने इसको भी. Okay, zucchini and then gajar. Now, garlic के बाद spring onion. नमक. जब तक हमारी गाजर हो रही है, जब तक हम कुकुम्बर को काट लेते हैं. गाजर के बाद शिताकी मशरूम. इनको धोने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये फिर बेकार सौगी हो जाते हैं. और इसको साफ कर लेंगे हम ऊपर से, और इसके स्टेम निकाल देंगे. और बेकार होती है खाने में, तो इसलिए स्टेम को निकाल देंगे हम. Like this. मैं सोच रही हूँ सभी को बना लूँ, वरना खराब हो जाएंगे. तो गाजर भी हो गई है हमारी. बस मशरूम इज अवर लास्ट वेजिटेबल टू कुक फाइनली. तो कुकुम्बर में हमें नमक मिलाना है ताकि थोड़े ड्राई हो जाए, ये पानी छोड़े. ओह नो, इसको मैं किसमें रखूँ भाई? गाजर को मैं इसमें रखूँगी जब ठंडी हो जाएगी. और अब कुकुम्बर. वही सेम प्रोसेस. ऑयल फर्स्ट, लहसुन, स्प्रिंग ऑनियन, कुकुम्बर. अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इन सारी सब्जियों को एक बार मिक्स करके पका सकते हैं. पर मेरे पास टाइम था तो फिर मैंने वेस्ट करने के लिए, तो फिर मैंने सब आपको सेपरेटली दिखाया. जब तक हमारे कुकुम्बर होते हैं तब तक हम ये चिता के मशरूम काट लेते हैं. ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस ऐसे ही काटना. हमारा खीरा भी हो चुका है. स्मेल्स सुपर गुड. तो कुकुम्बर हो गए हैं फाइनली लास्ट टाइम. वही स्टेप, बट मशरूम में हम नमक नहीं मिलाएंगे क्योंकि वो बहुत सौगी हो जाते हैं. इसीलिए गार्लिक, तो हे गाइस, फाइनली सब कुछ रेडी है. मशरूम, कुकुम्बर, गाजर और जुकीनी, पालक और कुमनामल, बीन, सोयाबीन स्प्राउट. तो आई नो ये काफ़ी कुछ लग रहा है, काफ़ी ज़्यादा लग रहा है, बट आई थिंक मैं 3 दिन के अंदर ये सब ख़त्म कर सकती हूँ. मुझे करना होगा क्योंकि फिर मुझे लगेगा मैंने पैसे की वेस्ट करे. अब फाइनली लास्ट स्टेप जो बाकी है वो हमें इसको असेंबल करना है सब कुछ. बीवी माम के लिए मैं स्पेशली ये खरीद के लाई, और मेरे चावल भी हो चुके हैं. देखते हैं
Oh wow, so this is my rice. हमें अभी पेस्ट बनाना बाकी रह गया है. पेस्ट बनाने के लिए हमें सबसे पहले क्या कप लेते हैं, एक गोचुजांग चाहिए होगा. गोचुजांग ये है, मेरे पास ऑलरेडी था. और ये थोड़ी सी स्पाइसी है तो देखते हैं. तो इसको लेंगे एक चम्मच लगभग इतना. और उसके बाद लहसुन थोड़ा सा इसमें मिलाएंगे, बस इतना सा. और उसके बाद इसमें मिलाएंगे हम सेसमी सीड्स, थोड़ा सा हमारा ओए सॉस, थोड़ी सी, थोड़ा सा सेसमी ऑयल, थोड़ा सा और हमारे सेसमी सीड थोड़े से. और अब इसे मिक्स कर लेंगे. ऐसी होगी हमारी सॉस. चलो अब असेंबल करते हैं. सबसे पहले हम ऑयल लेंगे अगेन सेसमी, ताकि हमारे चावल चिपके ना अंदर. पर इसको स्प्रेड कर लेंगे. और उसके बाद चावल, ज्यादा नहीं, बस इतने से. चावल के बाद सबसे पहले मशरूम ऐड करती हूँ मैं. जितनी भी आपकी मर्जी हो, जितना भी आपको चाहिए हो. फिर कुमना मल साइड में, हमारा पालक, और गाजर, और कुकुम्बर, और जुकीनी लास्टली. और फिर हमारी आती है सॉस थोड़ी सी. फाइनली अब हमें इसे गैस पे रखना है. 13 मिनट से पहले घनाता कोई नहीं, लुभाता कोई जाने तू. द सिजलिंग साउंड. तो कोई बात नहीं, अगर ये ऊपर ठंडा हो चुका है क्योंकि नीचे अब गर्म हो रहा है, तो जब हम मिक्स करेंगे इसको स्पून से तो ये सब कुछ गर्म हो जाएगा वापस. और अब हाँ कुछ, ओ एक चीज रह गई, ऊपर से हम सेसमी सीड्स स्प्रिंकल करेंगे. वाह, अब वो भी हमारी कंप्लीट गेम. बात पकड़ू कैसे. तो ये रहा मेरा बिबिम्बाप. और अब इसे मिक्स करते हैं और देखते हैं कैसा होता है. ओ ओके, लेट्स टेस्ट इट. बिल्कुल कोरियन रेस्टोरेंट की तरह. वाव, सो गुड. मुझे पता है मैं हमेशा, मेहनत थोड़ी ज्यादा होती है बिबिम्बाप बनाने में, बट जब बन जाता है तो काफी अच्छा बनता है. और अगर ये सॉस आपको चाहिए हो, सॉस नो गोचुजांग अगर चाहिए हो तो INA मार्केट में मिल सकती है. और बाकी जगह मुझे पता नहीं है कहाँ मिलती है. ऑनलाइन Amazon पे बहुत मिलती है गोचुजांग, तो आप देखिए. और बस बताइए मुझे कैसी लगी. ईजी नहीं है बना के, देखिए अगर बन पाती है तो. और बस इसी के साथ थैंक यू मेरे साथ ये कुक करने के लिए. और हम बाद में मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में. थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग मी टुडे. आई होप यू लाइक दिस वीडियो. आई विल सी यू सून. बाय.